First of all, you know everyone that there are four criteria which are used to give you band scores. That means इन चार चीज़ों पर depend करता है कि आपके जो band scores हैं वो कितने आएंगे. If you follow the structure, both the structures, outer structure, that means introduction, body paragraph 1, body paragraph 2, as well as a conclusion, then you will get marks of task achievement and response. If you are able to describe the inner structure also, that means introduction ki structure or body paragraphs ki apni jo structure hai, agar aap unko bhi acche se define kar pate hain, then you will get the marks of task achievement and response. Then coherence and cohesion, the second one is coherence and cohesion, that means there should be a connection between the ideas, the description of the ideas as well as the examples. Then lexical resource means the use of vocabulary words, that means the right kind of a vocabulary according to the type of the statement or type of the question that is being asked. And the last one is grammatical range and accuracy. By grammatical range and accuracy, we mean that there should not be any kind of complication or any kind of incorrect usage of grammar. Abhi grammar mein, we do not include only tenses. There are number of things. For example, your uses of verbs, adjectives, adverbs, types of sentences, types of tenses that you are using. So each and everything comes under the grammatical range. Accuracy means the right forms that you are going to use, as well as the right kind of spellings. There should not be any kind of spelling mistake in your writing task. These are the details. Now, introduction, if we talk about the introduction, there are three structural parts of introduction. First of all is known as background statement. That means you are going to write down one or two lines that should be directly related to your topic. Second is rephrasing of the question. That means you are going to rephrase the statement, but the word should be different from the question. Thesis statement means there should be a indication to the examiner that what you are going to explain in your upcoming paragraphs. If we talk about body paragraphs, then only two body paragraphs are needed in your writing task, but there are some exceptions, like if they talk about or they expect three questions from your side, that means you have to follow the instructions and you're supposed to make three body paragraphs. Otherwise, the three body paragraphs are not needed. कंक्लूजन मीन्स द जिस्ट. आपने पहले क्या कहा है उस चीज़ का निचोड़ जो है वो आप कंक्लूजन में लिखते हैं. नो अदर न्यू पॉइंट शुड बी इंट्रोड्यूस इन द कंक्लूजन. द राइटिंग लिमिटेशन और द वर्ड लिमिटेशन ऑफ कंक्लूजन इज ओनली 30 to 40 वर्ड्स. नाउ दिस इज द क्वेश्चन ऑफ टुडे. ये आपका क्वेश्चन है आज का. देखिए क्या कहा है उन्होंने. द क्वेश्चन सेज सम पीपल थिंक दैट इट इज अ वेस्ट ऑफ टाइम फॉर हाई स्कूल स्टूडेंट्स टू स्टडी लिटरेचर सच एज नॉवेल्स एंड पोएम्स. कुछ लोगों को ये लगता है कि जो हाई स्कूल के स्टूडेंट्स हैं, दैट मीन्स 10th तक के जो बच्चे हैं, उनको लिटरेचर नहीं पढ़ाया जाना चाहिए, वो एक वेस्टेज है टाइम का. ठीक है, अभी हमारे पास एग्जाम्पल दी है लिटरेचर की, कोई भी नॉवेल्स या पोइम्स. जो पूछा गया है एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, दैट इज टू व्हाट एक्सटेंट डू यू अग्री और डिसएग्री. आप कितना अग्री करते हैं और आप कितना डिसएग्री करते हैं. दैट मीन्स यू आर गोइंग टू प्रोवाइड बोथ द पॉइंट ऑफ व्यूज. वी आर गोइंग टू डिस्क्राइब अ पार्शियल व्यू. अगर यहाँ पर यह होता डू यू अग्री और डिसएग्री, टू व्हाट एक्सटेंट नहीं होता, then you are supposed to write down only one point of view, whether you are agree with the statement or you are disagree with the statement. Lekin jahan par hamare paas described hai already
टू व्हाट एक्सटेंट, दैट मीन्स आप कितना अग्री करते हैं दोनों से, तो हम दोनों ही एक्सप्लेन करेंगे. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द ओपन डिस्कशन. हम कल जैसे ही करेंगे. एनीबडी हु वॉन्ट्स टू स्पीक अबाउट द टॉपिक और हु वॉन्ट्स टू गिव द पॉइंट्स रिलेटेड टू दैट टॉपिक, आप सिर्फ अपना रेज हैंड रेज करेंगे और जब आपकी टर्न आएगी यू आर गोइंग टू स्पीक ओनली एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. ओके, तब तक के लिए आप म्यूट मोड्स पे रहेंगे सभी. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द फर्स्ट पॉइंट ऑफ व्यू कि लिटरेचर जो है वो वेस्टेज है. स्टडिंग लिटरेचर इज अ वेस्टेज ऑफ टाइम. ठीक है, वेस्टेज है. हम पहले इस चीज को एक्सप्लेन करेंगे. द फर्स्ट पॉइंट रिलेटेड टू दिस विल बी, यस, रेज योर हैंड्स विच एवर पॉइंट यू वॉन्ट टू एक्सप्लेन. यस, बोल सकते हैं अभी आप. बोलिए एनी वन फ्रॉम योर साइड कि लिटरेचर जो है वो वेस्टेज कैसे है और कौन सी चीजें हैं जो लिटरेचर से ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो बच्चों को पढ़नी चाहिए, 10th तक के बच्चों को पढ़नी चाहिए. यस एवरीवन, एम आई ऑडिबल टू यू? यस मैम. ओके, हाँ जी बोलिए. किसी के दिमाग में कोई पॉइंट है तो. यस हरजोत. हाँ जी, आई एम वेटिंग. नो, किसी के दिमाग में कोई पॉइंट नहीं है आज, क्या हो गया? दैट्स रियली सरप्राइजिंग. मैम स्टडी लिटरेचर में क्या क्या आता है? लिटरेचर में आता है बेटा कोई नॉवेल्स हो गए, कोई पोइम्स हो गई, कोई स्टोरीज हो गई, कोई बायोग्राफी हो गई किसी की. ऐसी चीजें लिटरेचर में आती हैं कि ये चीजें बच्चों को नहीं पढ़ानी चाहिए. कुछ लोगों को ये लगता है, कुछ लोगों को लगता है कि नहीं, स्टोरीज जो है वो बच्चे को कुछ अच्छी चीज सिखाती हैं, कुछ लाइफ के बारे में प्रैक्टिकल चीजें सिखाती हैं. पोइम्स जो हैं वो नेचर को ज्यादा अच्छा दिखाती हैं. इंसान जब पोइम्स पढ़ता है तो वो नेचर को देखने का नजरिया उसका बदल जाता है. कुछ ऐसी चीजें आप एक्सप्लेन करेंगे इसमें. मैम जब स्टूडेंट्स मैम स्टोरीज पढ़ते हैं उसमें से मैम वो मॉरल और एथिक्स वैल्यू सीखते हैं. बिल्कुल सही, मॉरल्स जो हैं वो स्टोरी से डिस्क्राइब होते हैं. बिल्कुल ठीक है, वेरी गुड पॉइंट. इसलिए उनको जो है वो लिटरेचर पढ़ना चाहिए. और कोई पॉइंट जिससे ये, सॉरी ये आएगा इधर, रुकिए. यस बेनिफिशियल, मॉरल्स का जो पॉइंट है वो यहाँ पर आएगा. पहले हम कहेंगे कि उनको नहीं पढ़ना चाहिए. और भी बहुत सारी चीजें हैं जो इनके बिना, ठीक है, जो इनके बिना इम्पोर्टेंट है लिटरेचर पढ़ना. मुझे समझ में नहीं आई आपकी वॉइस, आपकी वॉइस ऑडिबल नहीं है. मैम लिटरेचर पढ़ते हैं, टाइम वेस्ट होता है, बोरिंग हो जाता है, कुछ टाइम पे इंटरेस्ट होता है फिर बाद में मन नहीं लगता. ओके, स्टूडेंट्स फाइंड इट बोरिंग, स्टडी से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं. मैम नहीं, नहीं स्टडीज का पार्ट की बात कर रहे हैं हम. ओके मैम. यस जय. मैम नॉलेज ज्यादा गेन होती है, लाइक अगर किसी की बायोग्राफी पढ़ते हैं तो जो जो उसने प्रॉब्लम्स फेस की होती है हम उससे नॉलेज लेते हैं, तो जी कंपलसरी होना चाहिए. बिल्कुल सही, नॉलेज अबाउट लाइफ एक्सपीरियंसेस, लाइफ के जो एक्सपीरियंसेस हैं कई लोगों के, वो हमें इन चीजों से पता चलती है, बायोग्राफी से, ऑटोबायोग्राफी से, जो कि लिटरेचर का एक पार्ट है. वेरी गुड, एनी अदर पॉइंट? मैम हमको लिटरेचर क्यों नहीं पढ़ना चाहिए? ओके ओके ओके, हाँ जी हाँ जी, सॉरी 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 सॉरी, फिर से वही गलती हमने हो गई है. फर्स्ट पॉइंट इसके अंदर आएगा मॉरल्स, और उसके अंदर जो है यहाँ पर ये जो लाइफ थी वो आएगी यहाँ पर, है ना? यहाँ पर बोलिए अभी क्या आएगा, मुझे सारा कुछ अंडू करना पड़ेगा. सॉरी एक्सक्यूज मी मैम. हाँ जी. यस मैम, लिटरेचर इज नॉट बेनिफिशियल फॉर आवर फ्यूचर, लाइक फॉर
unlike engineering or something medical sectors. स्टडी कैसे एक्सप्लेन करेंगी आप इस चीज को? और जैसे मैम लिटरेचर में ज्यादा स्कोप नहीं है हमारे फ्यूचर में, अगर हम लिटरेचर को कंटिन्यू करते हैं हमारे एजुकेशन में. मैम व्हाट इज द एग्जैक्ट मीनिंग ऑफ लिटरेचर? एग्जैक्ट मीनिंग लिटरेचर का ये होता है कि वो चीजें जो लिखी गई हैं लाइफ के बारे में, वेदर दैट इज अ पोएम, वेदर दैट इज अ बायोग्राफी, बाकी सारे म्यूट हो जाइए. Whether that is a biography, whether that is an autobiography, कोई भी चीज, ठीक है? Okay ma'am. That is literature. चलिए, अभी आते हैं third point पे. Valid point था आपका ये, very good. कि practical skills जो हैं, practical subjects, जैसे कि science है, या कोई mathematics है, या कोई computers है, ऐसी games जो हैं, वो आजकल, ऐसे subjects जो हैं, वो आजकल जो हैं, वो demand में हैं, as comparative to literature. Okay. दलजीत. यस मैम. मैम इन माय ओपिनियन आई थिंक कि मैम ये हमें डीमोटिवेट कर सकती है लिटरेचर इन सम सेंस, क्योंकि मैम मे बी किसी की बायोग्राफी या स्टोरी पढ़ के स्टूडेंट अपने आप को कंपेयर करे उससे और वो सोचे कि आई एम नॉट अप टू द मार्क, तो मैं ये कर नहीं सकता. ओके लिख देते हैं, बट दिस इज अ वीक पॉइंट. ठीक है, डीमोटिवेटेड फील होगा क्योंकि हम इसमें मोटिवेशन का पॉइंट ऐड करेंगे दूसरी साइड. ओके हाँ जी दिया. हेलो. हाँ जी हम लिटरेचर की बजाय स्टूडेंट्स को टेक्नोलॉजी और साइंस पर फोकस करवाना चाहिए क्योंकि इसकी जॉब अपॉर्चुनिटी ज्यादा है इन फ्यूचर में. वो प्रैक्टिकल स्किल्स में आएगा सारा. हाँ जी. ओके जय. मैम जहाँ पे किसी ने बोला था कि बेनिफिशियल नहीं है, मैम बेनिफिशियल जो लाइक समवन वांट टू बिकम अ फिल्म मेकर और स्टोरी राइटर, सो लिटरेचर वुड बी बिकम मोर बेनिफिशियल फॉर देम. हाँ तो हम ये वाला पॉइंट दूसरी साइड पे लिखेंगे. आप लिखिए अपने पॉइंट्स जो दिमाग में आ रहे हैं वो लिख के रखिए, वो सारे पॉइंट्स इधर को आएंगे जब हम दूसरी वाली साइड चेंज करेंगे. ठीक है, ये वाला पॉइंट ओके था. हाँ जी और कोई पॉइंट? क्यों जो लिटरेचर है वो वेस्टेज माना जाता है टाइम का, या हमें बच्चों को क्यों नहीं लिटरेचर पढ़ाना चाहिए? और कोई पॉइंट? यस दिया. दिया यू रेज योर हैंड. ओके दिलजीत. सॉरी मैम. ओके देन लोअर योर हैंड. व्हेन यू रेज योर हैंड देयर इज अ ब्लू मार्क अपोजिट योर नेम दैट अराइजेज ऑन माय स्क्रीन, तो मुझे वो बोलना पड़ता है. जब आप बोल चुके हैं आप अपना जो हैंड है उसको लो कर लीजिए. ठीक है जशनप्रीत. यस मैम, जैसे लिटरेचर को हम ऐसे नहीं मान सकते क्योंकि लिटरेचर में ऐसा होता है ना, जरूरी नहीं कि वो मतलब रियल हो, जैसे मिथ ज्यादा होते हैं तो हम इस केस को सीरियस नहीं ले सकते. नहीं आपका पॉइंट वैलिड नहीं है. आपका पॉइंट इसलिए वैलिड नहीं है क्योंकि हमारे पास ये है चीज कि बच्चों को वेस्टेज कैसे है, बच्चों के लिए जो लिटरेचर पढ़ना है वो वेस्टेज कैसे है, इसके साथ ये रिलेटेड नहीं है बेटा. नेहा. मैम अननेसेसरी स्टडी बर्डन बढ़ जाता है, एक सब्जेक्ट इंक्लूड हो जाता है और अननेसेसरी प्रेशर बढ़ता है. ओके बिल्कुल सही, स्टडी बर्डन जो है वो बढ़ जाता है. राइट यस. Any other point? मैम उनका माइंड लेवल उतना नहीं होता कि वो अदर स्टडी को ग्रैब कर सकें. नहीं ये नहीं हम कह सकते. लिटरेचर इज़ लिटरेचर जो है वो बच्चों को ज्यादा अट्रैक्ट करता है एज कंपैरेटिव टू एडल्ट्स, क्योंकि उनकी इमेजिनेशन जो है वो ज्यादा अच्छी होती है. आप स्कूल जो बच्चों को हम ABC सिखाते हैं, देखिए वो भी लिटरेचर है ना. बच्चे कैसे जो हम पोइम सिखाते हैं बच्चों को, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हो गई, बाबा ब्लैक शिप हो गई, कैसे गाते हैं वो, दिस इज अ लिटरेचर. साइंस का कभी गाते सुने हैं ऐसे, या मैथमेटिक्स की पाइथागोरस थ्योरम को गाते हैं बच्चे? नो नो मैम. यस यस सविंदर कौर. इसमें लेस जॉब अपॉर्चुनिटीज होती हैं इसीलिए ये वेस्टेज ऑफ टाइम. आवाज नहीं आ रही है, थोड़ा लाउड बोलिए. लेस जॉब अपॉर्चुनिटीज. Less job opportunities. ठीक है
लेस जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं. ओके आप अपने आप को म्यूट कर लीजिए कीजिए. ओके मंजली कोई बात नहीं. मंजली चौधरी यस मैम. प्रैक्टिकल्स आर इजी टू अंडरस्टैंड एज कंपेयर टू इमेजिनेशन. As in science, practicals are valuable to understand the things. कैसे explain करेंगी आप इस point को? मैम जैसे हम कुछ भी learn करते हैं उसको practicals के through ज़्यादा अच्छे से समझा जा सकता as compared to हम उनको imagine ही करें अकेला. नहीं but that depends from person to person. अभी मुझे science आज तक समझ में नहीं आई. To be very frank. I am science student. तभी आप ये point बोल रही है. ये नहीं ये हम consider नहीं कर पाए. Yes, Simar ji, you raise your hand. Mam, when students start the study like a math, science, then sometime they take a class literature, then they interest distract. जब हम एक्सप्लेन करें या तो हम इंग्लिश में एक्सप्लेन करें या हम हिंदी में एक्सप्लेन करें. ठीक है हम रीजनल लैंग्वेजेस नहीं बोलेंगे बिकॉज इन दिस क्लास वी आर स्टूडेंट्स फ्रॉम गुजरात फ्रॉम महाराष्ट्र ऑल्सो सो इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर द स्टूडेंट्स टू अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग. ठीक है तो हम दोनों नेशनल और इंटरनेशनल लैंग्वेज यूज करेंगे सो दैट ये सभी के लिए इजी हो कि आप जो पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं वो दूसरे को समझ में आ जाए. ठीक है हाँ जी अभी बोलिए आप हिंदी में बता दीजिए. ओके मैम मैं बोल रही थी कि जब स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं स्टडी लाइक साइंस और मैथ एब्स्ट्रैक्ट आफ्टर दैट दे टेक अ क्लास लिटरेचर दैट टाइम दे डिस्ट्रैक्ट देयर इंटरेस्ट. ओके ओके हम लिख देते हैं कि ये इंटरेस्ट डिस्ट्रैक्शन का काम करते हैं. ठीक है लेकिन बट दिस इज अ वेरी वीक पॉइंट अदरवाइज यस एनीवन एल्स. इट इज जस्ट अ बेसिक एजुकेशन नॉट यूजेबल फॉर हायर एजुकेशन. नो वी डू नॉट से दिस वी आर नॉट सपोज टू से दिस. व्हाई मैम बहुत सारी आईएएस के सब्जेक्ट्स क्या होते हैं. IAS में लिटरेचर एक डिफरेंट सब्जेक्ट रखा जाता है. डू यू नो दैट जो हमारे इंडिया का नेशनल लेवल का सबसे बड़ा एग्जाम है वहां पर भी लिटरेचर है. तो हम ये नहीं कह सकते कि हायर स्टडीज में तो है ही नहीं. PhD का बहुत अच्छा और आप कह सकते हैं कि स्कोपफुल जो सब्जेक्ट है दैट इज लिटरेचर. ठीक है अभी जिसने लिटरेचर पढ़ा है इट इज इजियर फॉर दो स्टूडेंट्स टू क्रैक IELTS ऑल्सो which is an international exam. So we do not consider this kind of a point. Neha, you raise your hand. Adjutant ma'am, actually, wo pehle se raise tha. So lower kijiye please hand ko. Priyanka? Priyanka? Hello ma'am. Yes, Priyanka, you want to say something? Yes ma'am. मैम इसमें ऐसा है कि नॉट श्योर फॉर अ फ्यूचर कि वो मेहनत करेगा तभी वो मतलब कि अपना राइट कुछ करेगा तभी वो आगे कुछ हासिल कर पाएगा या नहीं कर पाएगा उसमें वो श्योर नहीं होता. नॉट श्योर फॉर ब्राइट फ्यूचर. ओके हम कहीं ना कहीं ये जो पॉइंट है वो सेकंड वाले पॉइंट में ऐड करेंगे प्रियंका. वैसे एक चीज है जब भी हम कोई स्ट्रॉन्ग पॉइंट निकालते हैं इट इज एडवाइजेबल कि आप ऐसा कोई पॉइंट नहीं देते हैं जिसमें श्योरिटी हो कभी भी. हम ऐसा पॉइंट IELTS में जो है वो एक तरीके से अवॉइड करते हैं. ठीक है उसका एक कारण है. उसका कारण ये है कि जब हम ऐसी श्योरिटी दे देते हैं तो दैट मींस वी आर गिविंग आवर ओन ओपिनियन कि एक स्ट्रांग वाला ओपिनियन हम दे रहे हैं. हम रूड एक्सप्रेशन दे रहे हैं. अभी क्या है कि जो ये पढ़ रहा है हो सकता है कि दैट पर्सन इज फ्रॉम अ लिटरेचर बैकग्राउंड. अदरवाइज बाकी सभी अपने आप को म्यूट कीजिए. ठीक है क्या है कि हो सकता है कि वो बंदा जो है वो खुद लिटरेचर के बैकग्राउंड का हो और दैट पर्सन इज क्वाइट जो है वो आप कह सकते हैं कि सक्सेसफुल. तो उनके ओपिनियन से ये पॉइंट तो जो है वो बहुत ही वीक हो गया.
है ना जी मैम. वैसे तो वो अदरवाइज अगर वो है इस चीज में तो वो मतलब कि अगर उन्होंने मेहनत की है मैम तभी वो आगे बढ़े होंगे वो इसी बात से. हाँ तो हम इतना स्ट्रॉन्ग पॉइंट अवॉइड करते हैं ठीक है. इस बात को हम ध्यान रखेंगे, इट्स फॉर एवरीवन. इस बात को हम सभी ध्यान रखेंगे. और कोई पॉइंट किसी के दिमाग में, और कोई पॉइंट? चलिए नाउ वी आर मूविंग आवर फोकस टुवर्ड्स द सेकंड पॉइंट ऑफ व्यू, दैट इज लिटरेचर इज बेनिफिशियल. लिटरेचर का बेनिफिट क्या है ठीक है, क्या नहीं है वो तो हम कर चुके. क्या है? सबसे पहले तो ये मॉरल्स, मॉरल वैल्यू जो है वो प्रोवाइड करता है अपने रीडर को. ये पॉइंट हमने पहले डिस्कस किया था. सेकंड पॉइंट था कि नॉलेज जो है वो गेन होती है, नॉलेज गेन होती है अबाउट लाइफ. ये पॉइंट दो हमारे पास ऑलरेडी आ चुके हैं. यस यस जशनप्रीत. बीच में नहीं बोलिए, जशनप्रीत पहले बोलेंगी फिर उसके बाद जशन ब्राड, आप उसके बाद. ये जशनप्रीत बोल रही है जी. जशनप्रीत बोलिए. हाँ जी. यस मैम. मैम जैसे इजीली लर्न हो जाता है लिटरेचर, जैसे बेसिक स्टार्ट में हम स्टार्टिंग से बेसिक से स्टार्ट करते हैं तो ये इजीली लर्न हो जाता है अदर सब्जेक्ट से. Easy to learn and understand, हम इसका पॉइंट दे सकते हैं. क्योंकि ये इसको हम एग्जाम्पलीफाई कैसे करेंगे कि ये लाइफ के सिचुएशन से रिलेटेड होता है, इसलिए इसकी कोई थ्योरीज जो है वो हमें लर्न करने की जरूरत नहीं पड़ती. ऐसा कोई पॉइंट हम डिस्कस कर पाएंगे. नाउ जशन ब्राड, नाउ दिस इज योर टर्न, प्लीज बोलिए. I'm sorry, ma'am. Actually, नहीं, कोई बात नहीं. आप दोनों के नाम सेम है ना, दिस इज द रीजन. मैंने जशनप्रीत कहा तो आपका जशन ब्राड आ रहा है, दैट इज द रीजन. हाँ बोलिए. नो इश्यूज. ओके मैम, इट विल हेल्प टू इट विल हेल्प इन राइटिंग स्किल्स, टू इम्प्रूव राइटिंग स्किल्स. वन कैन इम्प्रूव हिज और हर राइटिंग एंड मोर ओवर कम्युनिकेशन स्किल्स सिंस देयर इज गुड वोकैबुलरी इन नॉवेल्स एंड पोएम्स. यस helps to improve both the writing as well as speaking or communication skills. Right. आपका जो next point था कि knowledge about life में add हो जाएगा, लेकिन हम अलग भी इस चीज को लिख सकते हैं कि knowledge about, या हम लिखेंगे इनहैंसमेंट ऑफ वोकैबुलरी. वोकैबुलरी की भी इनहैंसमेंट जो है वो मिलती है, क्योंकि पोइम्स में, लिटरेचर में, सॉरी बायोग्राफीज में, ऑटोबायोग्राफीज में, नॉवेल्स में बहुत सारी एक टर्म्स जो है वो ऐसी यूज होती हैं जो कि बेनिफिशियल होती हैं किसी भी रीडर के लिए. नाउ नेक्स्ट इज दिया. मैम किसी की बायोग्राफी को रीड करके स्टूडेंट्स इंस्पायर होते हैं. क्या होते हैं? इंस्पायर. इंस्पायर होते हैं. ओके. इंस्पिरेशनल जो है वो लिटरेचर है. ठीक है, बिल्कुल सही पॉइंट है. नेक्स्ट है दीप संधु. दिया आप अपना हैंड नीचे कीजिए बेटी. हाँ जी दीप संधू. किसी के कल्चर के बारे में पता चलता है, हिस्ट्री के रिलेटेड हमें बातें पता चलती है. वेरी गुड. कल्चर एंड हिस्ट्री जितनी अच्छी लिटरेचर में एक्सप्लेन होती है वो किसी और चीज में नहीं होती. वेरी गुड सिमरजीत. दीप संधू आप अपना हैंड लोअर कीजिए. जो भी अपना पॉइंट दे चुके हैं वो अपने हैंड पे एक बार यॉक क्लिक कीजिए, वो लोअर हो जाता है. हाँ जी सिमरजीत. Ma'am, some students are not able to another subject like math and science. Mm-hmm. They achieve good in a life with the support of those subjects, literature, poem, novels. Okay. आप इसको लिख सकते हैं good choice for imaginative students. जो लोग इमेजिनेटिव होते हैं उनके लिए अच्छा स्कोप है इस चीज में, बिकॉज हो सकता है कि आगे जाके वो अच्छे राइटर्स बन जाएं, अच्छे पोइट्स बन जाएं, अच्छे फिल्म राइटर्स बन जाएं, कुछ भी बन जाएं. ठीक है, आप इस चीज को ऐसे ले सकते हैं.
Next is Diljeet. Ma'am, I think a student can become a better version of himself. Good. Self-analysis jo hai. Compare themselves. Yes. Yeah. Self-analysis jo hai, that can be done through literature. Good. Good point. Next is Simarjeet. No, ma'am. Lower your hand then. Okay. Any other point from your sides? Enhance the cognitive power. Kaise explain karenge? Ma'am, when they learn various type of things with the support of poems and novels, after that they enhance the cognitive power. मैं इस चीज से justify नहीं करती actually. आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं. Concentration skills also increase होती है. ओके कैसे एक्सप्लेन करेंगे आप इस चीज को? हम बोलते हैं ना रीडिंग पढ़ने से हमारी कंसंट्रेशन और कोहेरेंस स्किल्स बहुत इंक्रीज होती है, इसीलिए फिर मैम उसमें तो रीडिंग ही होती है जो स्टोरीज होती है. रीडिंग स्किल्स एनहांस होती है, आप ये कह सकते हैं. कंसंट्रेशन नहीं कह सकते, रीडिंग कह सकते हैं. ठीक है, हाँ जी. और कुछ, और कोई चीज जो आपको लगती है कि आपको ये इसमें लिखनी चाहिए? ओके, नाउ अभी देखिए, इफ यू वॉन्ट टू हैव अ स्क्रीन शॉट ऑफ दिस यू कैन हैव इट बाय नाउ. आफ्टर दैट आई एम गोइंग टू क्लियर इट. एवरीवन, इफ यू वॉन्ट टू हैव अ स्क्रीन शॉट ऑफ दैट प्लीज हैव इट. आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू क्लियर वॉट इज ऑन द स्क्रीन. आप उसके बाद मुझे मुझसे डिमांड करेंगे तो आई विल नॉट बी एबल टू प्रोवाइड यू दैट. चलिए, नाउ वी आर गोइंग टू सी द रियल सॉल्यूशन ऑफ दिस. दैट मींस कि एक कैसा एसे जो है वो आपकी तरफ से एक्सपेक्टेड है, जो एग्जामिनर है वो एक्सपेक्ट करता है. देखिए, लिटरेचर इज एन एस्थेटिक मिरर दैट रिफ्लेक्ट्स द ह्यूमन बिहेवियर इन एन आइडियल एज वेल एज रियलिस्टिक मैनर. लिटरेचर जो है वो एक ऐसा मिरर है जिससे हम जो हैं वो अपनी लाइफ को रियलिस्टिक मैनर से भी देख सकते हैं. कैसी है वो भी हमें लाइफ के, ह्यूमन लाइफ के बारे में पता चलता है, और कैसी होनी चाहिए वो भी हमें लिटरेचर से पता चलता है. टुडे मैनी टुडे क्लेम दैट लर्निंग अबाउट लिटरेचर शुड नो लॉन्गर बी अ की कॉम्पोनेंट ऑफ द हाई स्कूल करिकुलम. बहुत लोग ये क्लेम करते हैं कि लिटरेचर जो है वो हाई स्कूल के सिलेबस में नहीं होना चाहिए. There are practical reasons for this sentiment. उनके कुछ practical reasons हैं इस बात को कहने के पीछे. But literature still serves a purpose. लेकिन literature जो है अपनी उसकी एक खास importance है. I accord with the partial point of view. That means मेरा opinion जो है वो एक partial point of view है. And the perspectives are elaborated in the subsequent paragraphs. और दोनों perspectives to what extent कहा है? That means हम agree का एक बीपी बनाएंगे, एक बीपी हम डिसएग्री का बनाएंगे. तो दोनों पर्सपेक्टिव्स हमने डिस्क्राइब करने हैं इन द बॉडी पैराग्राफ्स. देखिए, शुरुआत करते हैं बीपी वन से, दैट इज कि नहीं होना चाहिए ये एज अ सब्जेक्ट. प्रोपोनेंट्स ऑफ दिस रिफॉर्म, प्रोपोनेंट्स होता है वो लोग जो इसके हक में हैं. Proponents of this reform argue that students deserves prioritization. Prioritization का मतलब है और बहुत सारे subjects हैं जो कि priority हैं. There is little doubt in the 21st century, the most important subjects for students' future careers related to the science, such as engineering and computer science, or the practical humanities like business. कहता है कि तो अगर हम 21st सेंचुरी की बात करें तो 21st सेंचुरी में ज्यादा तौर पे जो डिमांड है वो साइंस सब्जेक्ट्स की है, कंप्यूटर सब्जेक्ट्स की है. ठीक है, इन चीजों की ज्यादा डिमांड है, या प्रैक्टिकल ह्यूमैनिटीज की है. प्रैक्टिकल ह्यूमैनिटीज में आते हैं जैसे कि बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन. द अर्लियर द दैट स्टूडेंट बिगिन स्पेशलाइजिंग,
जितना जल्दी बच्चे को ऐसी चीजें, दैट मींस साइंस की चीजें सिखाई जाएं, कंप्यूटर्स के साथ या बिजनेस के साथ रिलेटेड चीजें सिखाई जाएं, द मोर लाइकली दे आर टू हैव अ हेड स्टार्ट ऑन द कंपटीशन एंड सिक्योर अ वेल पेइंग जॉब इमीडिएटली आफ्टर ग्रेजुएटिंग हाई स्कूल और यूनिवर्सिटी. कहता है कि जितनी जल्दी बच्चा ऐसी चीजें सीख जाए, उतनी जल्दी जो इंसान है या स्टूडेंट है जो, वो कंपटीशन में अहेड हो जाता है, आगे निकल जाता है. और जब तक वो अपनी ग्रेजुएशन पूरी करता है या यूनिवर्सिटी एजुकेशन पूरी करता है, तो वो एक वेल पेड जॉब जो है वो ले सकता है. इन कंट्रास्ट अगर हम इसका कंपैरिजन करें, किसके साथ कंपैरिजन करते हैं? लिटरेचर के साथ. Novels and poems that students read in high school are usually completely forgotten within a few years. अगर हम novels और poems की बात करें जो बच्चों को पढ़ाए जाते हैं 10th तक, बच्चे कुछ सालों में ही उन चीजों को भूल जाते हैं. And do not teach any tangible skills. इन चीजों के साथ कोई practical skills नहीं जुड़ी होती. Tangible मतलब practical, clear. That will help them advance in the real world. जो ऐसी skills ना होने के कारण ये जो literature है जो, वो practically जो है वो इन चीज practical life के साथ related नहीं होता है किसी भी student की. अभी देखिए हम दूसरा point of view explain करने वाले हैं. दूसरे point of view में देखिए क्या कहा है. Nonetheless, लेकिन nonetheless का मतलब होता है अगर हम दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू भी देखें वो भी कम नहीं है. ठीक है. लिटरेचर कंटेन्स मेनी ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड फंडामेंटल ट्रूथ्स अबाउट ह्यूमन कंडीशंस. लिटरेचर से हमें बहुत इंपॉर्टेंट और फंडामेंटल बेसिक ट्रूथ्स पता लगते हैं ह्यूमन के, ह्यूमन लाइफ के. लाइफ इज अबाउट मोर देन अ करियर. लाइफ जो है वो एक करियर से ज्यादा है. ग्रेट ऑथर्स टैकल द मोस्ट फंडामेंटल फिलोसॉफिकल एंड साइकोलॉजिकल. जो राइटर्स हैं वो फिलोसॉफिकल और साइकोलॉजिकल क्वेश्चंस जो हैं लाइफ के, वो बहुत इजीली अपनी राइटिंग्स के थ्रू एक्सप्लेन करते हैं. एग्जांपल है द मास्टर्स ऑफ द 19th सेंचुरी रशियन लिटरेचर. रशिया के दो नॉवलिस्ट्स हैं जो कि बहुत ही फेमस हुए हैं. द फर्स्ट वन इज टॉल्स्टॉय एंड सेकेंड इज डवास्के. आर प्राइमरली कंसर्न्ड विद ह्यूमन साइकोलॉजी. इनकी जो राइटिंग्स थी वो ह्यूमन साइकोलॉजी के साथ रिलेटेड थी. And how this fits into a large context of man's search for meaning. और आज भी वो उतनी ही फिट करती हैं, उतनी ही अच्छी तरह से क्लियरली हमारी सिचुएशन को, हमारे मीनिंग्स को. जब हमें कोई क्वेश्चन का मतलब नहीं समझ में आता, नहीं हमें अपनी लाइफ की किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलता, जब भी हम लिटरेचर पढ़ेंगे हमारी ह्यूमन साइकोलॉजी जो है वो इतनी सिमिलर है तब की 19th सेंचुरी से या उससे पुरानी भी जो राइटिंग्स हैं उनसे इतनी सिमिलर है कि हमें कहीं ना कहीं अपने प्रॉब्लम्स के जो सॉल्यूशंस हैं वो लिटरेचर में मिल जाएंगे. देयर एक्सप्लोरेशन ऑफ दीज इश्यूज इज रेलेवेंट टू एवरीवन. उनकी जो एक्सप्लेनेशंस थी, उनकी जो डिटेलिंग थी, वो आज भी हर एक बंदे के साथ रेलेवेंट है एंड कैन नॉट बी रिप्लेस्ड बाय अ स्टडी करियर. सिर्फ करियर के बुक्स जो हैं वो पढ़ने से कुछ नहीं होता. अगर लिटरेचर में अगर हम नॉवेल्स को पढ़ते हैं, बायोग्राफीज को पढ़ते हैं, ऑटोबायोग्राफीज को पढ़ते हैं, तो ऐसी चीजें पढ़ना ज्यादा इम्पोर्टेंस है अगर हम लाइफ की जो हम कह सकते हैं कि रहस्य को समझना चाहते हैं. मोर ओवर द वे इन विच ग्रेट राइटर्स डेवलप देयर थीम्स, द एस्थेटिक क्वालिटी ऑफ देयर राइटिंग इटसेल्फ इम्पार्ट्स अ केयरफुल रीडर the importance of artistic expression and intellectual thinking towards life. अगर हम great writers की बात करें तो उनके जो themes हैं, जो topics उन्होंने उठाए होते हैं अपने novels के या अपने books के, stories के, उनकी एक खास beauty होती है. जब हम उन topics को पढ़ते हैं तो हम उसको analysis करने के लिए मजबूर हो जाते हैं. उनके expressions हमें इतने ज़्यादा important लगते हैं कि हमारा intellectual level जो है वो literature पढ़ने से बढ़ता है. Life की चीज़ों को समझने की जो क्षमता है वो इंसान की बढ़ती है if that person is quite interested in the literature. अगली चीज़, in conclusion, that means we are on the last part. The utilitarian benefits of studying practical subjects do not overweigh the deeper values of literature. अगर हम utilitarian होता है utility, use,
अगर हम बेनिफिट्स की बात करें तो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स जो हैं वो लिटरेचर पर भारी नहीं पड़ सकते क्योंकि उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है. इट इज देयरफॉर एडवाइजेबल दैट लिटरेचर बी एम्फेसाइज्ड इन हाई स्कूल क्लासरूम्स. ये एडवाइजेबल है कि लिटरेचर क्लासरूम्स में होना ही चाहिए आफ्टर दिस लेवल ऑफ एजुकेशन. टेंथ के बाद, हम टेंथ की बात करते हैं, टेंथ के बाद एन इंडिविजुअल विल बिकम मैच्योर इनफ टू चूज हिज ओन सब्जेक्ट्स अकॉर्डिंग टू हिज और हर इंटरेस्ट. टेंथ तक लिटरेचर जरूर होना चाहिए, एक बेसिक एजुकेशन लाइफ के बारे में बच्चे को जरूर होनी चाहिए. यस, उसके बाद जो हर एक इंडिविजुअल है वो फ्री है, मैच्योर बन जाता है कि वो अपनी चॉइस, अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जो है वो अपने सब्जेक्ट्स चुन सके. दिस इज द डिस्क्रिप्शन ऑफ योर टास्क टू. Any questions from task 2? Anyone? कोई ऐसी चीज जो आपको समझ में ना आई हो? Please let me know. Yes, Smile. Yes, Smile, you raised your hand. Do you want to say something? Now, we are moving our focus towards the writing task 1. सबसे पहले हम academic वालों का writing task 1 करेंगे, उसके बाद हम GT का करेंगे, ठीक है? तो, it is advisable कि आप session छोड़ के ना जाएं, फिर उसके बाद आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आप writing task 2 GT का शुरू हो गया. तो GT वाले wait करेंगे, सिर्फ थोड़ी सी time की बात है. उसके बाद we will move to the GT. टास्क वन, उसके बाद आपकी क्वेरीज और क्वेश्चंस किसी भी चीज के साथ रिलेटेड, दैट शुड बी डायरेक्टली रिलेटेड टू आईएलटीएस ओनली. नाउ मैम, लिसनिंग एमसीक्यू डिस्कस होंगे? लिसनिंग एमसीक्यूज लिसनिंग वाले सेशन में हम डिस्कस करेंगे, आज हम राइटिंग की क्वेरीज डिस्कस करेंगे. मे बी कल को लिसनिंग का आपका सेशन हो तो हम कल को ये चीजें डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है? आज हम राइटिंग की कोई भी क्वेरी है ना आपकी, चाहे वो टास्क वन की है, चाहे आपको कुछ भी लिखना नहीं आता, आपको पता नहीं चलता कैसे क्वेश्चन को एक्सप्लेन करें, वो हम बाद में करने वाले हैं. अभी देखिए, दो मैप्स हैं आपके सामने, ठीक है? वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द कंपैरिजंस. कंपैरिजंस हम करने वाले हैं. सबसे पहली बात, एक मैप है 1986 का, एक है प्रेजेंट का, दैट मीन्स 2021 का. तो हम ये वाली चीजें वॉज में करेंगे, ये वाली चीजें हम इज में करेंगे, ठीक है? पास्ट में एक्सप्लेन करेंगे, दैट मीन्स ये प्रेजेंट में एक्सप्लेन करेंगे. अगली चीज हम देखते हैं कि कौन कौन सी चीजें पहले थी. अभी देखिए, यहाँ पर पोस्ट ऑफिस था, पोस्ट ऑफिस अभी भी यहाँ पर है, दैट मीन्स ये चीजें सेम है, ठीक है? अब जो सेम चीजें हैं उनको हम अंडरलाइन करते जाएंगे. देखिए, पोस्ट ऑफिस यहाँ पर भी था, यहाँ पर भी है. अगली चीज दैट इज सेम, वो है एक ये चीज, दैट इज प्राइमरी स्कूल, यहाँ पर भी था, यहाँ पर भी है. दैट मीन्स प्राइमरी स्कूल इज द अनदर लोकेशन जो कि सेम है, ठीक है? उसके बाद तीसरी चीज जो सेम है, दैट इज ब्रिज, जो पहले भी यहीं पर था, अब भी यहीं पर है. तीसरी चीज को भी हमने अंडरलाइन कर लिया, ब्रिज. और कोई चीज जो है वो सेम नहीं है, ठीक है? क्या क्या चेंजेस हुई हैं? नाउ वी आर गोइंग टू सी द चेंजेस. देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ की बात करें, यहाँ पर फार्म लैंड था, दैट मीन्स खुला उजाड़ एरिया, ठीक है? जहां पर जो एनिमल्स थे वो सिर्फ चराई करने के लिए जाते थे. उन चीजों की जगह पर यहाँ पर कुछ घर बन गए हैं, दीज आर हाउसेस. देखिए, यहाँ पर नीचे लिखा है, ये जो सिंबल है दैट रिप्रेजेंट हाउसेस, दैट मीन्स लोग जो है वो यहाँ पर रहने लगे, ठीक है? उसके बाद अगली चीज जो हम एक्सप्लेन करने वाले हैं, दैट इज गार्डन्स. ये जो स्क्वायर एरिया था, यहाँ पर पहले गार्डन्स थे, ठीक है? सारे गार्डन्स ही थे. लार्ज हाउस था, एक यहाँ पर बड़ा सा घर था, ठीक है? यहां पर उनकी जगह पर किस क्या ले लिया, रिटायरमेंट होम्स ने ले ली. दैट मीन्स रेजिडेंशियल एरियाज दैट आर डायरेक्टली रिलेटेड टू द पीपल हु रिटायर्ड, ठीक है? उसके बाद ये जो लेन है ये खाली थी पहले, देखिए ये लेन सारी खाली थी, ठीक है? यहाँ पर कुछ भी नहीं है, गार्डन्स थे सिर्फ. गार्डन्स को आगे ले गए हैं, रिटायरमेंट होम के जाते हैं जब यहाँ पर,
तो यहाँ पर ये सारे जो घर हैं वो भी नए हैं. There is no change regarding, ठीक है, आप कह सकते हैं कि ना तो रिवर के साथ कुछ चेंज है, ठीक है, और ना ही जो है वो ब्रिज के साथ कोई भी चेंज है. बेसिक जो रिक्वायरमेंट अभी चेंज हुई है वो है, एक तो ये लेन्स, दैट मीन्स ये गलियां जो कि नई बनी है, इधर पहले खाली था सब, ठीक है, थोड़े से घर थे बस यहाँ पर, ये घर जो है वो इधर भी लेन बन गई है और इधर भी आ गए हैं. यहाँ पर जो शॉप्स थी वो भी उठा दी गई है, ठीक है, वैनिश हो गई है, डैमोलिश कर दिया है उनको, उनकी जगह पे गली हो गई है, यहाँ पर भी घर बन गए हैं. यहाँ पर एक एरिया बन गया है, ठीक है, गार्डन्स के ऑपोजिट, दैट मीन्स पोस्ट ऑफिस के पास, यहाँ पर एक एरिया बन गया है जिसके नजदीक सारे घर ही घर हैं, ठीक है, ये वाले भी नई बने हैं, ये घर जो है ये सारे भी घर हैं, ठीक है. तो नई बनी जो चीजें हैं वो हम ग्रीन से एक्सप्लेन कर रहे हैं. ये उसके बाद यहां पर जो फार्म लैंड था वहां पर भी घर आ गए, देखिए, अ लेन ऑफ हाउसेस, ठीक है, ये सारी चीजें जो है वो चेंज हो गई है. नाउ अगली चीज जो हम करने वाले हैं वो क्या है, अगली चीज जो हम करने वाले हैं वो है इसकी डिस्क्रिप्शन. देखिए, अब कुछ वोकैबुलरी वर्ड्स मैं आपको दे रही हूं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. मैं चाहूंगी कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें. ये स्क्रीनशॉट जो है वो एकेडमिक के साथ साथ जीटी वाले भी लें. क्यों? क्योंकि ये जो वर्ड्स हैं दैट यू कैन यूज इन योर राइटिंग टास्क टू ऑल्सो, और राइटिंग टास्क वन में भी आपके ये काम आएंगे. जैसे कि कोई चीज को एक्सपैंड करना, उसको एनलार्ज्ड करना, या उसको एक्सपैंड कर देना, बड़ा कर देना, डेवलप कर देना, किसी चीज को रिमूव करना, जैसे यहाँ पर जो है वो गार्डन्स को, फार्म लैंड्स को रिमूव कर दिया गया, तो उसकी जगह पे हम क्या कहेंगे कि रिमूव कर दिया जी. जैसे लार्ज हाउस यहां पर था, उसकी जगह पर रिटायरमेंट होम्स बन गए, आप क्या कहेंगे, द लार्ज हाउसेज वर डेमोलिश्ड, उसको डेमोलिश कर दिया. नाउ वन कैन सी अ रिटायरमेंट हाउस कैंपस ऑन दैट प्लेस, ठीक है. एडिशंस का मतलब है बिल्ट कर देना किसी चीज को, एड ऑन कर देना, प्लांटेड कर देना, ठीक है. उसके बाद नेक्स्ट चीज जो आती है दैट इज चेंज इन टू समथिंग, किसी चीज में चेंज हो जाना, रिप्लेस हो जाना, ठीक है, रिप्लेस कर दिया गया है, मेड इनटू और रेनोवेट कर दिया गया है, किसी चीज को अच्छा बना दिया गया है, ऐसे वर्ड्स जो हैं वो आपके लिए यूजफुल रहेंगे. ओके, उसके बाद हैव यू टेकन द स्क्रीनशॉट. चलिए नेक्स्ट चीज, ये वोकैबुलरी है जो आप लोकेशन को डिस्क्राइब करने के लिए, दैट मींस ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ को डिस्क्राइब करने के लिए यूज करते हैं. टू द नॉर्थ ऑफ दिस, टू द ईस्ट ऑफ दिस, इन द वेस्ट, इन द नॉर्थ, सिर्फ डायरेक्शन को बताना हो, इन द वेस्ट, इन द ईस्ट, इन द साउथ, इन द नॉर्थ, ये चीजें हम इस पे लिखते हैं. कुछ प्रेपोजिशंस हैं जो कि जरूरी हैं, आपको लिखती हैं, आप यूज करते हैं, जैसे ऑन, नेक्स्ट टू, नियर, इन चीज को आप एक्सप्लेन करेंगे. एग्जाम्पल्स आपके पास इधर है. फॉर एग्जाम्पल, नियर की एग्जाम्पल हमारे पास है, देखिए, द फॉरेस्ट नियर द रिवर वॉज कट डाउन. जो फॉरेस्ट जो रिवर के साथ में था, नियर था, नजदीक था, वो सारा का सारा काट दिया गया है. सो दिस इज हाउ यू शुड यूज योर प्रेपोजिशंस. इसका भी स्क्रीन शॉट ले लीजिए ताकि हम आगे बढ़े. चलिए, नाउ दिस इज द डिस्क्रिप्शन. बहुत मोटी सी डिस्क्रिप्शन है इसकी. मैप्स इलस्ट्रेट द मेन चेंजेस व्हिच हैव बीन टेकन प्लेस द टाउन ऑफ डेनहम. डेनहम टाउन का नाम है जिसके साथ रिलेटेड है ये जो दोनों मैप्स हैं. पहली चीज, डेनहम जो है, दोनों मैप्स जो हैं डेनहम के, एक 1986 का है ये वाला, एक जो है प्रेजेंट मोमेंट का, दैट मीन्स 2021 का. Overall, the town has most notably shown an increase in housing development. Housing development हुई है, मतलब residential area बढ़ा है इसका, which indicates a higher population. Population बढ़ गई है, सीधी सी बात है, ठीक है, रहें घर तभी बनते हैं जब लोग बढ़ जाएं. Move away from agriculture and farming.
पहले एग्रीकल्चर और फार्मिंग था, देखिए कितना एरिया जो था वो एनिमल्स को डोनेट किया गया था, है ना, एनिमल्स कहाँ कहाँ पर खड़े हुए हैं, दैट मीन्स वो सारा एरिया एनिमल्स के साथ रिलेटेड था. अभी वो सारे एरिया पर पॉपुलेशन हो गई, ह्यूमन पॉपुलेशन हो गई है उस सारे एरिया में. One change that stands out is that there has been a significant redevelopment over the whole period. एक अच्छी खासी development जो है वो देखने को मिल रही है. To the east of the river stroke, housing now dominates the area which was once farmland. East की हम अगर बात करें, यहाँ पर हम बात करें कि ज्यादा तौर पे ये farming area था, वहां पर सारे पर क्या हो गई, अभी housing हो गई है, लोग रहने लग गए. In 1986, there were shops and just a handful of residential properties. यहाँ पर एक shop थी, ठीक है, west की बात करें तो हम यहाँ पर shops थी और एक दो घर थे. अभी क्या हो गया, shops जो है वो damaged हो गई, उसकी जगह पर घर की lane बन गई है पूरी. Now there are neither shops nor farmland left. ना तो shops हैं, ना ही farmland है. Although the post office is still there. लेकिन जो चीज remaining same है, जो चीज बिल्कुल same है, पहले भी थी अभी भी है, वो क्या है, post office. ठीक है. The bridge over the river stroke still stands as it did in 1986. जो यहाँ पर bridge था वो भी same है. That means river के ऊपर से जो bridge जाता था वो अभी है. Another noticeable change is that more roads have been built. More roads बन गई हैं, जहां पर सिर्फ एक रोड थी यहाँ पर एक, अभी क्या हो गया, गलियां बन गई हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, it is quite easy to go. उसके बाद additionally the gardens that were in the front of the large house in 1986 have been removed. Garden जो कि यहाँ पर थे एक बहुत बड़े हाउस की जगह पे, वो भी हटा दिए गए हैं. Has been expanded and converted into retirement home. एक retirement home जो है बना दिया ज्यादा तौर पे, जहां पर retired लोग रहते हैं. The primary school still stands. Primary school वहीं पर है जहां पर पहले था. And has been extended in the decades since. तो वहीं पर जो है वो आगे भी रहने के chances हैं. वहीं पर है primary school क्योंकि it is near the residential area. सभी लोगों को ये जो स्कूल है वो नजदीक पड़ रहा है अकॉर्डिंग टू द मैप, सो इट इज नियर द रेजिडेंशियल एरिया. दिस वॉज योर डिस्क्रिप्शन. नाउ वी आर मूविंग आर फोकस टुवर्ड्स द जीटी. अभी हम जनरल ट्रेनिंग वालों का राइटिंग टास्क करने वाले हैं. ठीक है, आपको अपनी क्वेरीज के लिए थोड़ा सा वेट करना है, उसके बाद हम आपकी क्वेरीज पर आते हैं. ठीक है, जीटी वाले ध्यान दें प्लीज. नाउ सबसे पहले जीटी में जो राइटिंग टास्क होगा दैट विल बी अ लेटर. ठीक है, आपकी क्वेरीज का मैं बाद में आंसर देने वाली हूँ, सो प्लीज प्लीज डू नॉट रेज योर हैंड्स नाउ. ओके, उसके बाद राइटिंग जो लेटर की है वो तीन तरह की होती है. सबसे पहली होती है फॉर्मल लेटर. ठीक है, फॉर्मल लेटर में हम ऐसी चीजें लिखते हैं एक इंसान को, जो इंसान हमारा या तो बॉस है या हमारा जो है कह सकते हैं आप ज्यादा अथॉरिटी रखती है, इंसान हमारा बड़ा है, उम्र में हमसे बड़ा है, जिसको हमें इज्जत देनी है, जिसको हमें फॉर्मली इनवाइट करना है या फॉर्मली हमें बात करना है. दूसरी चीज आती है सेमी फॉर्मल. सेमी फॉर्मल एक ऐसी टाइप है जिसमें वो लोग आते हैं जिनको आप जानते तो हैं लेकिन आप उनके क्लोज नहीं है. फॉर एग्जाम्पल योर कलीग्स, योर नेबर्स, आपके किराएदार, योर टीनेंट्स, योर लैंडलॉर्ड्स एक्सेट्रा. नाउ थर्ड वन इज पर्सनल लेटर्स. पर्सनल लेटर्स आर बेसिकली दोज लेटर्स टू विच यू एड्रेस द पीपल हु आर वेरी नियर एंड वेरी डियर टू यू. फॉर एग्जाम्पल योर फैमिली, योर फ्रेंड्स, योर पेरेंट्स एक्सेट्रा. नाउ Which are the helpful tips to write down a letter? First of all, it is very important to understand the type of the letter. That means, जब भी आप कोई question पढ़े, it is very easy to understand or differentiate between कि ये एक formal letter है, ये एक semi-formal letter है या एक personal letter है. पहले सबसे पहले यही चीज देखिए. After that, you are going to find out the real description कि आप कैसे define करने वाले हैं एक letter को. Second, organize your points. कहा जाता है कि जितने बुलेट पॉइंट्स हो उतने ही आपके पैराग्राफ्स होने चाहिए. दैट मींस हर एक पैराग्राफ में छोटे छोटे पैराग्राफ्स होते हैं इन लेटर. हर एक पैराग्राफ में यू आर गोइंग टू डिस्क्राइब
one point that is given to you according to the situation. Next is, introduce yourself in the first paragraph. In your formal letter only, you are supposed to introduce yourself. For example, you are writing a letter to your boss and you are working in a company, and that person, that company consists of approximately 500 to 600 employees. So it is very difficult for the boss to recognize a person who is working for him or her, right? So you have to introduce yourself in the first paragraph ki I am working in the department, theek hai, ye department pe main kaam karta hu, ye mera naam hai, ye mera id number hai, so that when your letter reach to that person, wo jo banda hai apne data mein se nikal ke easily dekh sake ki actually aap kaun ho, right? Next is, har ek point ko different paragraph mein hum rakhenge. Next is, when आप किसी भी यूनिवर्सिटी की एग्जाम्पल देते हैं, कॉलेज की एग्जाम्पल देते हैं, तो ऑलवेज यूज द गुड नंबर, और यू कैन से द जेन्युइन नेम ऑफ एनी यूनिवर्सिटी, कॉलेज, एनजीओ, जिसी का भी आप नाम देना चाहें, ट्राई टू यूज द जेन्युइन नेम्स. इट विल गिव अ गुड अमाउंट ऑफ कनेक्टिविटी टू योर लेटर. सो दिस इज द लेटर ऑफ टुडे. आज की लेटर है जो ये है, यू बॉट अ रेफ्रिजरेटर 10 डेज अगो. आपने एक रेफ्रिजरेटर, फ्रिज खरीदा था 10 दिन पहले, बट ऑन रीचिंग होम यू डिस्कवर्ड दैट इट डिड नॉट वर्क प्रॉपरली. जब आप घर पे इसको लेके आए, जब घर पे फ्रिज पहुंचा, तो ये जो फ्रिज था, आपको ये पता चला कि ये तो अच्छी तरह काम ही नहीं करता. यू हैव गॉट नो रिस्पॉन्स फ्रॉम द कस्टमर सर्विस. आपने कस्टमर सर्विस को बात करने की कोशिश भी की, कस्टमर सर्विस से आप जो है वो कह सकते हैं कि आपने तालमेल किया, लेकिन यू आर नॉट गेटिंग गुड काइंड ऑफ अ रिस्पॉन्स फ्रॉम देयर साइड, पॉजिटिव रिस्पॉन्स फ्रॉम देयर साइड. नाउ राइट अ लेटर टू द कंपनी और शॉप, जहां पर जहां से आपने एक वो फ्रिज था जो वो खरीदा था, आप उस कंपनी को या शॉप को लिखने वाले हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल, इंट्रोड्यूस योर सेल्फ. एज दिस इज अ फॉर्मल लेटर, तो आप सबसे पहले अपने आप को इंट्रोड्यूस करेंगे. सेकंड, एक्सप्लेन द प्रॉब्लम, एक्सप्लेन करेंगे कि प्रॉब्लम क्या है. थर्ड थिंग, स्टेट द एक्शन दैट यू वुड लाइक द कंपनी टू टेक. आप उनके तरफ से क्या चाहते हैं, ये चीज आप एक्सप्लेन करेंगे. सबसे पहले दो चीजें आपको दी होती हैं, दैट इज एक तो वर्ड लिमिट, आपको कम से कम 150 वर्ड्स लिखने हैं, ज्यादा से ज्यादा 170 लिखने होते हैं, ठीक है. और डिस्कस करेंगे आप पॉइंट्स को एक एक पैराग्राफ्स में. देखिए, डियर सर और मैडम, एज दिस इज अ फॉर्मल लेटर, इट इज एडवाइजेबल टू राइट डाउन या तो डियर सर या आप लिखिए डियर मैडम. नेक्स्ट इज, आई परचेज्ड अ रेफ्रिजरेटर. क्या खरीदा आपने? रेफ्रिजरेटर फ्रॉम योर शॉप ऑन 1st November 2020. मैंने इस डेट को, इस साल को ये खरीदा 10 दिन पहले. आई एम वेटिंग टू यू एज आई वॉन्ट, आई एम सॉरी, आई एम राइटिंग टू यू एज आई वॉन्ट टू ब्रिंग इट टू योर नोटिस दैट रेफ्रिजरेटर इज फॉल्टी. मैं आपको ये लेटर इसलिए लिख रहा हूँ या लिख रही हूँ क्योंकि मैं आपके नोटिस में ये चीज लेके आना चाहता हूँ या चाहती हूँ कि आपके द्वारा, हमारे द्वारा जो खरीदा गया रेफ्रिजरेटर था वो फॉल्टी है. दैट मीन्स उसमें फॉल्ट है. I bought a 350 liter silver colored higher refrigerator from you 10 days ago. मैंने इस कंपनी का, इस कलर का, इतने लीटर का रेफ्रिजरेटर खरीदा था 10 दिन पहले. But on reaching home, I plugged it on. घर पहुंचा जब मैंने प्लग किया उसको, I found its compressor faulty. उसके कंप्रेसर में प्रॉब्लम था. That means कि चीजें ठंडी नहीं हो रही हैं. It is not working properly. वो अच्छे से काम नहीं कर रहा. And is not cooling at all. कूलिंग ही नहीं हो रही. जब उसका कंप्रेसर खराब है तो कैसे कूलिंग करेगा. I have tried it a couple of times. मैंने उसको ठीक करने की भी कोशिश की एक दो बार. But it does not work. लेकिन वो ठीक नहीं हुआ. एंड द फूड इज गेटिंग स्पॉइल्ड. हम जो भी चीज उस फ्रिज में रखते हैं वो खराब हो जाती है, ठीक है. नेक्स्ट थिंग इज, आई कॉन्टेक्टेड. मैंने कॉन्टेक्ट भी किया. किस से? द कस्टमर सर्विस. कस्टमर सर्विस से इमीडिएटली इन दिस रिगार्ड.
मैंने तभी उनसे कॉन्टेक्ट किया एंड आई वॉज टोल्ड दैट इट वुड बी रिप्लेस्ड विद इन 48 आवर्स. उन्होंने मुझे बताया कि हम जो फ्रिज है उसको रिप्लेस कर देंगे, उसकी जगह पर दूसरा फ्रिज दे देंगे 28 आवर्स में ही, एज इट इज अंडर वारंटी, क्योंकि ये वारंटी के अंदर है, अभी 10 दिन हुए हैं. बट आई हैव नॉट रिसीव्ड एनी कम्युनिकेशन आफ्टर दैट. लेकिन उसके बाद उनका कोई रिस्पॉन्स नहीं आया मेरे पास. आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड. मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ एज इट इज कॉजिंग इनकन्वीनियंस टू मी, क्योंकि मैं इनकन्वीनियंस फील कर रहा हूँ, अनकम्फर्टेबल फील कर रहा हूँ, मुझे आपकी सर्विसेज पे भरोसा नहीं है. एज अ रेफ्रिजरेटर इज अंडर द वारंटी पीरियड, क्योंकि जो रेफ्रिजरेटर है अभी वारंटी पीरियड के अंडर है. आई वुड लाइक यू टू गेट इट रिप्लेस्ड. अभी लास्ट लाइन में हम ये एक्सप्लेन करते हैं कि हम क्या चाहते हैं उनकी तरफ से, कौन सा एक्शन लिया जाए. तो इसमें आपने प्रॉपरली एक्सप्लेन कर दिया कि हम लोगों को रिप्लेसमेंट चाहिए, ठीक है, रिप्लेस्ड इन अ न्यू वन इमीजिएटली. हमें इमीजिएटली अभी के अभी रेफ्रिजरेटर नया चाहिए. आई लुक फॉरवर्ड टू हियर फ्रॉम यू ऑन दिस एट द अर्लीस्ट. मुझे जितनी जल्दी हो सके आपके रिस्पॉन्स की वेट रहेगी. योर्स फेथफुली रेबेका. ठीक है, आपकी फेथफुली रेबेका. जब हम फॉर्मल लेटर लिखते हैं तो यहाँ पर डियर सर और डियर मैडम, लास्ट में योर्स फेथफुली, आफ्टर दैट योर नेम. ट्राई टू अवॉइड राइटिंग योर रियल नेम इन दिस, सो ऑलवेज ट्राई टू गिव इन एनी फिक्टिशियस और इमेजिनेटिव नेम. नाउ any question or queries from your sides, you're most welcome to ask anyone. Koi bhi question or query aapki side se. Koi bhi aapke doubts. Ma'am, reading lecture kab lagega? रीडिंग सेशन आपका, मैं टीम से बात करती हूँ, मे बी 1 or 2 days में आपका रीडिंग सेशन है. ओके मैम. जी, एनी अदर क्वेरी? हेलो मैम. जी मैम, राइटिंग क्लास 1 एकेडमी में वहाँ में ओवरऑल या ओवरव्यू पहले भी ना होता है जब बाद में? ओके, अभी क्या होता है देखिए, सबसे पहले आप एक इंट्रोडक्शन लिखते हैं, ठीक है. उस इंट्रोडक्शन में आप छोटा सा देते हैं कि हम क्या कहने वाले हैं, बीच में नहीं बोलेंगे आप, बाकी म्यूट हो जाइए प्लीज, ठीक है. उसके बाद आप उसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं, जिसको ओवरव्यू बोलते हैं, ठीक है. उसके बाद आप बॉडी पैराग्राफ फर्स्ट बनाते हैं, फिर बॉडी पैराग्राफ सेकेंड बनाते हैं. ये एक सही स्ट्रक्चर है. अभी क्या होता है, कई बार एक पते की बात बताती हूँ आपको. कई बार क्या होता है कि जब आप लिखते हैं तो आपके 150 वर्ड्स बनते ही नहीं है. एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम हम कंक्लूजन तो लिख नहीं सकते, तो हम इनडायरेक्ट कंक्लूजन कहते हैं इस चीज को, कि जब आपके 150 वर्ड्स बनते ही नहीं है तो आप उन 150 वर्ड्स को पूरा करने के लिए नीचे की 2 लाइंस उसमें ऐड कर देते हैं ओवरऑल लिख के. अदरवाइज ओवरव्यू जो है वो ऊपर आ चुका होता है, दैट इज नॉट नीडेड, ठीक है. दिस इज द रीजन कि कई बार ओवरऑल आपके पास होता है और कई बार नहीं होता है. सो डू नॉट गेट कंफ्यूज्ड इन दिस. उसकी जरूरत नहीं है, लास्ट वाले की जरूरत नहीं है. जी, थैंक यू. हरजोत, यू रेज योर हैंड. हरजोत मैम, टास्क को अनाड़ा ना स्क्रीनशॉट लेना रह गया. नो इशू, लेकिन आप यू शुड वेट. मैम दोबारा शो कर दो. ये वाला चाहिए आपको? सॉरी मैम. दिस वाला, यू वांट दिस वन? मैम जो सॉल्यूशन से मैप दे, सॉल्यूशन दीजिए. मैप डन. मैप भी चाहिए मैम? नेक्स्ट स्क्रीन ये तो ले आओ. नेक्स्ट स्क्रीन, यस मैम. नेक्स्ट जो हम शो के थे सॉल्यूशन डन. हरजोत डन. मैम सॉल्यूशन डन. मैम सॉल्यूशन लेना, मैप तो इतना लिया हुआ है. नेक्स्ट स्क्रीन यही सॉल्यूशन है? यस मैम, यही लेना. हां जी, हां जी मैम, यही डन.
Okay. Any other question or queries from your sides, anyone? और कोई क्वेश्चन किसी का आप में से? नो मैम. नो मैम. ओके. आई एम वेटिंग फॉर टू मोर मिनट्स. इफ यू फाइंड एनी काइंड ऑफ अ क्वेश्चन और क्वेरी दैट इज डिस्टर्बिंग टू यू, यू कैन आस्क मी. मैम, इज इट पॉसिबल टू शो द आंसर ऑफ जनरल टास्क वन? यस इट इज. जस्ट अ सेकंड. Here it is, you can. And task 2 as well, ma'am. No problem. Done? Yes. Okay. Any other question, anyone? No, it's okay. Perfectly okay. But it is advisable कि जैसे जैसे मैं आपको काम करवाती जाऊँ वैसे वैसे आप उसके screenshots लेते जाएं, because it will be easier for you after that. Even you will get the whole of the recording, right? हर रोज आपको recording मिलती है. You can have a watch of that recording. सारी class आपके पास आती है, ठीक है? तो आप जा सकते हैं पीछे भी और अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है? So this is the end of today's session, everyone. Aaj jaldi end ho gaya aapke session.